कवि अपनी रसोई में खाना बना रही थी। उसे अचानक से छींकें आने लगती है और वो गुस्से में कालू कव्वे से बोलती है, छी छी कालू, ये खाना बनाना अब मुझसे नहीं बनता, मैं तो तंग आ गई। गोरी, मतलब क्या है तुम्हारा? खाना और कौन बनाएगा? कालू, मैं सोच रही हूँ जग्गू बेटे की शादी कर दे, अब खाना बहू बनाएगी। शर्म करो गोरी, जग्गू अभी छोटा है। छोटा है? उस बुलबुल के बेटे का रिश्ता हो गया, हमारे जग्गू से सिर्फ 1 महीना बड़ा था। मैं तो जग्गू की शादी किए बिना नहीं मानूंगी। उस बुलबुल को अपने बेटे की शादी जल्दी करनी है, इसका मतलब ये नहीं हम भी शादी जल्दी करें। कालू, तुम तो चुप ही कर जाओ, मुझे शादी करनी है तो बस शादी करनी है, रसोई का काम अब मुझसे नहीं होता। मैं आज ही जग्गू से बात करूंगी। ऐसे गोरी कवि घर से बाहर चली जाती है। शाम को जग्गू कौवा भी घर आ गया था। गोरी कवि उससे शादी की बातें करती है। ठीक है माँ, जैसा आप ठीक समझे, मुझे शादी करने में कौन सी आपत्ति है? शादी करने से अगर तुम्हें आराम मिलेगा तो मैं शादी कर लूँगा। बताओ कब करनी है? मेरे भोले बेटे, शादी कब करनी नहीं होती, पहले लड़की कवि देखने जाएंगे और जो भी मुझे पसंद आएगी उसको ब्याह कर घर में लाएंगे। ठीक है तो माँ, आप लड़की पक्षी देखने कब जाएंगी? मैं भी साथ चलूंगा। हाँ हाँ, जाओ साथ में, मैं तो तुम्हारी माँ को देखने गया ही नहीं था, वरना इससे शादी कभी नहीं करता। कालू, तुम तो चुप ही रहो। जग्गू बेटे, कोई अच्छा रिश्ता आने दो, हम फिर लड़की पक्षी देखने चले जाएंगे। अब मैं बिचौलिया उल्लू के घर जाती हूँ ताकि वो तुम्हारे लिए होनहार बहू का रिश्ता ढूंढ सके। ऐसे गोरी कवि घर से चली जाती है और कुछ ही दिनों में वो कई कवियाँ देखती। आखिर में एक चंदा कवि के घर पहुँच जाती। देखो बहन जी, हमारी लड़की बहुत अच्छी है, 5वीं तक पढ़ाई की है, पढ़ने में बहुत होशियार है। हाँ, हमें पढ़ाई से कोई मतलब नहीं, बस बहू का चाल चलन ठीक होना चाहिए। और क्या चाहिए? क्यों कालू जी? हाँ हाँ, भला और क्या चाहिए? चाल चलन सबसे बड़ी चीज है, हमें दान दहेज से भी कोई मतलब नहीं। कालू, तुम तो चुप ही कर जाओ, दहेज का नाम क्यों लिया? जो मिलेगा उसे लेने में क्या आपत्ति होगी? ठीक है, तो ये रिश्ता पक्का समझो। जग्गू को चंदा कवि पसंद है और चंदा को भी तुम्हारा बेटा जग्गू पसंद है। चलो चलो, सब मिठाइयाँ खाओ। ऐसे वो सब मिठाइयाँ खाते हैं और रिश्ता पक्का कर घर आ जाते। कुछ ही दिनों में जग्गू और चंदा कवि की शादी हो जाती है। आज चंदा कवि का रसोई घर में पहला दिन था। बहू, मैं तो तंग आ गई इस रसोई में खाना बना बना के। अब से ये रसोई तेरी हुई, तो ही संभाल। चल बहू, कुछ बढ़िया सा बना दे। चंदा कवि रसोई में खाना बनाने जाती है। गोरी अपने घोंसले में बैठी इंतजार कर रही थी और कुछ ही देर में चंदा कवि खाना बनाकर बाहर लाती। गोरी जैसे ही पहला निवाला मुंह में लेती तो चौंक जाती है। थू, बहू, ये तूने क्या बनाया है? क्या खाना पहली बार बनाया है? जी माँ जी, मैंने खाना पहली बार बनाया है। हाय राम, कर्म फूट गए, तभी कहूँ ये हलवा इतना तीखा क्यों और सब्जी इतनी मीठी कैसे? गोरी, अब ज्यादा मत बनो, बहू की उम्र ही क्या है, तुम इसे खाना बनाना सिखा भी सकती हो। याद करो, तुम्हें कौन सा खाना बनाना आता था? कालू, तुम अपना मुंह बंद रखो। और चंदा, इतनी पहाड़ जैसी बड़ी हो गई, खाना बनाना क्या तेरी माँ ने सीखा जो हमारे घर बना कर जाएगी? आखिर खाना बनाना क्यों नहीं सीखा? शादी के समय आपने मेरी माँ से पूछा था, लड़की का चाल चलन ठीक होना चाहिए, बाकी सब ठीक है। अब देखो, मेरा चाल चलन बिल्कुल ठीक है। अगर आपको अच्छा खाना ही बनवाना है तो घर में काम वाली रख लो। और काम वाले को पैसा तेरा बाप देकर जाया करेगा। बस जग्गू बेटा, ऐसी जाहिल लड़की को मैं और बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। फिर गौरी कवि चंदा बहू को घर से बाहर निकाल देती है। घर के बाहर रानो चिड़िया सब सुन रही थी। वो चंदा कवि को अपने घर में ले जाती है। चंदा बहू, तुम मेरी भी कुछ लगती हो और जग्गू मेरे बेटे जैसा है, तो अब से तुम मेरे घर में रहोगी, मेरे साथ रहोगी। नहीं आंटी जी, मेरी सास बहुत बुरी है, मुझे अब उनके साथ नहीं रहना, मैं अपने घर जा रही हूँ। नहीं चंदा बेटी, गुस्से में लिए गए फैसले अक्सर गलत होते हैं, जिनसे हम जिंदगी भर पछताते हैं। आप कुछ दिन मेरे घर में रहिए, सब ठीक हो जाएगा। फिर चंदा रानो चिड़िया के घर में रहने लगती है। रानो चिड़िया उसे बहुत अच्छा खाना बनाना सिखा देती है और एक दिन गौरी कवि को अपने घर बुला लेती। रानो, तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? मैंने बोला था ना, आज मुझे जग्गू के लिए लड़की पक्षी देखने जाना है। गौरी, ये देखो खीर पूरी और आलू की सब्जी तुम्हें बहुत पसंद है, तो बस खाने के लिए बुला लिया है, अब खाकर
बताओ कैसी बनी है? गौरी खीर खाती है और फिर पूरी सब्जी भी। रानो, तुम्हारे खाने में कितना स्वाद आता है। काश मेरे जग्गू के लिए ऐसी कोई कवि मिल जाए और जो ऐसा खाना बना पाए। चंदा बेटी बाहर आ जाए। चंदा बाहर आती है, गौरी तो चौंक जाती। रानो, ये तुम्हारे घर में क्या कर रही है? इसे भगाओ यहाँ से। गौरी, जो आपने ये खाना खाया है वो सब चंदा ने ही बनाया है। क्या कहा? ये स्वादिष्ट स्वादिष्ट खाना चंदा ने बनाया है? हाँ माँ जी, खीर पूरी और सब्जी मैंने ही बनाई है और ये सब मुझे रानू आंटी ने खुद सिखाई है। बहुत खूब, मुझसे कितनी बड़ी गलती हो जाती। रानो, आज तुम्हारी वजह से मेरी बहू खाना बनाना सीख गई। मैं अब जग्गू की दूसरी शादी कभी नहीं करूँगी। चल बेटी, अब घर चल। फिर गौरी कभी चंदा को अपने घर में ले जाती है और वो सब हंसी खुशी रहते। रानो चिड़िया का पति एक नाई पने का काम किया करता था। वो जंगल के बाहर एक बड़े पेड़ के नीचे अपना खोखा जमा कर बैठा था। आए आए महस्य, कुर्सी पर बैठ जाए। मैं बहुत अच्छी कटिंग करता हूँ और ज्यादा पैसे भी नहीं लेता। फिर वो मिट्ठू तोता कुर्सी पर बैठ जाता है तो लुचड़ा थोड़ी देर में उसकी कटिंग कर देता। अरे भैया, बहुत अच्छे बाल बनाए हैं, तुम ये लो अपने पैसे। लेकिन साहब जी, मैं बस 50 रुपए लेता हूँ, आप खुले दे दे। अरे तुम सारे पैसे रख लो, मुझे तुम्हारी कटिंग बहुत अच्छी लगी, अब से मैं यहीं आया करूँगा। ऐसे वो तोता 200 का नोट देकर वहाँ से चला जाता है। पापा चिड़िया तो बहुत खुश होता है। रास्ते में मिठाई की दुकान से मिठाई खरीदता। भैया जी, मुझे आधा किलो इमरती दे दो, मेरी बेटी को इमरती बहुत पसंद है। लो भाई, आपकी आधा किलो इमरती 100 रुपए की होगी। पैसे देकर पापा चिड़ा घर की तरफ उड़ता है, लेकिन रास्ते में एक हवाई मोटर से टुन्नू चिड़े का एक्सीडेंट हो जाता। बेचारे की सारी इमरती हवा में फैल गई थी। वो खून से लथपथ हो गया था। रानो बहन, जल्दी चले, मेरे साथ चले। कहाँ जाना है गौरी? इतनी जल्दी में क्या हो? टुन्नू का एक्सीडेंट हो गया है, वो घायल पड़ा है, बहुत खून निकल चुका, अब जल्दी चलो। रानो चिड़िया तो तेजी से उड़ती हुई जाती है और टुन्नू चिड़े को अस्पताल में भर्ती करवाती। टुन्नू का ऑपरेशन होगा, जल्द से जल्द 1 लाख रुपए जमा करवा दे। डॉक्टर इतना कहकर भीतर चला जाता है। गौरी बहन, मैं 1 लाख रुपए कहाँ से लाऊंगी? रानो, कालो भी कुछ नहीं कमाता, मेरे पास भी पैसे नहीं है। फिर रानो चिड़िया भागी भागी घर आती है। मम्मा, आप कहाँ गई थी और रो क्यों रही हो? बेटी, आपके पापा का एक्सीडेंट हो गया, वो अस्पताल में है, डॉक्टर ने 1 लाख रुपए मांगे हैं। मम्मा, अगर पैसे नहीं दिए तो क्या होगा? नाना गुड़िया बेटी, पैसे तो देने होंगे, पापा की जान खतरे में है। मैं ये घर गिरवी रख कर आती हूँ, पैसों का इंतजाम हो जाएगा। हाँ, यही ठीक रहेगा। फिर रानो चिड़िया भागी भागी चील दादा के घर जाती है और अपने घर को 1 लाख रुपए में गिरवी रख देती। डॉक्टर टुन्नू चिड़े का ऑपरेशन करते हैं। मम्मा मम्मा, पापा ठीक तो हो जाएंगे ना? हाँ मेरी बच्ची, पापा ठीक हो जाएंगे, उनको कुछ नहीं होगा। फिर दूसरे दिन पापा चिड़िया को छुट्टी मिल जाती है और वो सब अपने घर आ जाते हैं। पापा, मेरे पापा ठीक हो गए। मम्मा देखो। गुड़िया, पापा से दूर हटो, अभी पापा को तंग ना करो, उन्हें पट्टी बंधी हुई है, घाव हल्के हैं। ऐसे माँ बेटी टुन्नू की देखभाल करती है। पूरे 1 महीने के बाद टुन्नू की पट्टी खुल जाती है तो वो हैरान हो जाती है क्योंकि पापा चिड़िया के दोनों पंख नहीं थे। रानो, मेरे पंख, बिना पंखों के मैं जी कर क्या करूँगा, मुझे नहीं जीना। टुन्नू जी, मैंने आपको नहीं बताया, आपके पंख एक्सीडेंट में बुरी तरह से टूट गए थे। आपकी जान बच गई, हमारे लिए यही बहुत है। आप जैसे भी हो, हमें मंजूर है। हाँ पापा, आप चिंता न करें, मैं आपको खुद से भोजन खिलाया करूँगी, तुम्हें कभी पंखों की कमी न महसूस होने दूंगी। ऐसे वो तीनों थोड़ा खुश होते हैं। अब टुन्नू चिड़ा कुछ नहीं कर पाता, इसलिए पैसे कमाने भी बंद हो गए थे। एक दिन चील दादा उनके घर आता है। रानो चिड़िया, मेरे 1 लाख रुपए कब दे रही हो? बहुत दिन हो गए। चील दादा, अब टुन्नू जी तो कुछ कमा नहीं सकते, मैं थोड़े दिनों में आपके पैसे लौटा दूंगी, कृपया थोड़ा समय और दे दे। सुनो रानो, मैं 2 महीने का समय और देता हूँ, अगर पैसे नहीं लौटाए तो ये घर खाली कर देना, जैसे कि बात हुई थी। ऐसे चेतावनी देकर चील दादा वहाँ से चला जाता है। रानो, अब 1 लाख रुपए कहाँ से कमाओगी? ये कैसी मुसीबत आ गई मेरे परिवार पर, और मैं कुछ भी नहीं कर सकता। टुन्नू जी, आप रोए ना, मैं कल से काम करूँगी, पैसे कमाऊंगी, हमारा घर हमारा ही रहेगा। फिर दूसरे दिन रानो काम की तलाश में जाती है, मगर उसे मजदूरी के सिवा कोई काम नहीं मिलता। ऐसे ही 1 महीने का समय बीत जाता है।
हे ऊपर वाले, 1 महीना बीत गया है और पैसे सिर्फ 10,000 कमे हैं। मैं क्या करूँगी? मम्मा, मैं बाल बनाना जानती हूँ। पापा से थोड़ा बहुत सीख लिया था। क्या मैं पापा की जगह काम कर सकती हूँ? नहीं गुड़िया, ऐसा करने की सोचना भी मत। गलती से भी किसी के बाल गलत कट गए तो लेने के देने पड़ जाएंगे। कभी भूल से भी न करना। इतना बोलकर मम्मा चिड़िया हर दिन की तरह काम पे चली जाती है। लेकिन गुड़िया को अपने ऊपर पूरा विश्वास था और वो अपने पापा की जगह बाल काटने चली जाती है। वो कैंची पंखों में लेकर आवाज लगाती है, आई आई बाल कटवाएं, बहुत सुंदर कटिंग करूंगी, बहुत सुंदर कटिंग करूंगी। ए लड़की, तुझे बाल काटने आते भी है या यूं ही बैठ गई है? नाना अंकल जी, एक बार मौका देकर जरूर देखे, फिर देखे मेरी कैंची का कमाल। मैं कितनी अच्छी कटिंग करती हूँ। फिर वो बूढ़ा कबूतर कुर्सी पे बैठ जाता है। गुड़िया उसके गर्दन पर कपड़ा बांधती और बाल बनाने शुरू करती। अरे वाह, तुमने तो बहुत अच्छा काम किया है। कितने पैसे दूं? अंकल जी, आप 50 रुपए दे दीजिए। फिर बूढ़ा कबूतर उसे खुशी खुशी 50 रुपए देकर चला जाता है। गुड़िया दिन के 400-500 रुपए कमा लेती है और घर जाकर मम्मा चिड़िया को सब बता देती। अरे वाह गुड़िया बेटी, मुझे तो यकीन नहीं आता ये पैसे आपने कमाए हैं। हाँ मम्मा, मैंने बहुत अच्छे बाल बनाए थे। किसी ने तो 250 रुपए दिए। सुन लिया रानो, मेरी होशियार बेटी कितने काबिले तारीफ है। मुझे तो यकीन था। वो तीनों खुश रहते हैं। अब हर दिन गुड़िया बाल काटने जाती। थोड़ी दूरी पर कुछ लफंगे पक्षी खड़े थे जो चिड़िया को छेड़ना शुरू करते हैं। अरे वो देखो दोस्तों, कितनी सुंदर लड़की पक्षी है और काम देखो, बाल काटती है। मैं तो जा रहा हूँ अपने बाल कटवाने। अरे रुको रुको बूढ़े, हम सब भी आते हैं। फिर वो चारों दोस्त गुड़िया के पास चले जाते। गुड़िया सबसे पहले भूरे कौवे के बाल बनाती है। कितने मुलायम पंख हैं, मजा ही आ गया। जरा फिर से टच करना। अरे भूरे, हम भी लाइन में खड़े हैं, जल्दी जल्दी बाल कटा लो। हमें भी मौका मिलना चाहिए कि नहीं? अब जल्दी से हट जाओ। सही कहा आपने, खूब मजे लो। मैं मजबूर हूँ ना, तुमसे कुछ नहीं कहूँगी। गुड़िया रोने लग जाती है। एक मोनू नाम के चिड़े को गुड़िया पर बहुत याद आती और वे उससे पूछ लेता है, आपको क्या प्रॉब्लम है जो आप ऐसे बाल काटती हो? आपके घर में माँ पापा कोई भी नहीं है क्या? फिर गुड़िया सारी कहानी उस मोनू चिड़े को बता देती है। दोस्तों, हमें किसी की मजबूरी का फायदा नहीं उठाना चाहिए। ये बेचारी बहुत मुसीबत में है। बहन, ये लो मेरी तरफ से 10,000 रुपए, ये रख लो, तुम्हारी कुछ तो मदद होगी। फिर बारी बारी से बाकी दोस्त भी गुड़िया को पैसे देते हैं और गुड़िया के पास पूरे 1 लाख रुपए जमा हो जाते। गुड़िया तो बहुत खुश होती है और मम्मा चिड़िया वो 1 लाख रुपए चील दादा को लौटा आती। अब वो फिर से हंसी खुशी रहने लगते हैं। प्लीज प्यारे दोस्तों, हमारी कहानी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका धन्यवाद। रानो चिड़िया की शादी बड़े धूमधाम से टुन्नू चिड़े के साथ हुई थी। वो बहुत खुश थी क्योंकि उसका ससुराल एक अमीर घराने का था। टुन्नू चिड़ा अच्छा खासा कमाता और घर में बस सास और एक ननद थी। आओ आओ बहू रानी, हमारे घर में तुम्हारा स्वागत है। मम्मी, ये घर तो अब रानो भाभी का बन चुका, फिर आप इसे हमारा क्यों कहती हो? अरे हाँ शीतल, तूने एकदम सही कहा। अब तो घर की असल मालिकिन रानो है। आओ बेटा, आपके घर में स्वागत है। अरे माँ जी, मुझसे पहले आप घर की मालकिन हो। मैं तो सिर्फ आपकी सेवा करूंगी। इस घर में राज हमेशा आपका ही चलेगा। अरे वाह टुन्नू बेटे, ऐसी गुणवान बहू मुझे मिली है। मैं तो धन्य हो गई। फिर वो सब खुशी खुशी रानो का गृह प्रवेश करवाते। ऐसे सब कुशल मंगल चल रहा था। रानो अपने ससुराल में बहुत खुश थी। फिर एक दिन टुन्नू चिड़ा काम से जल्दी घर आ जाता है। टुन्नू जी, आप इतनी जल्दी कैसे आ गए? रानो जी, मेरी नौकरी चली गई। ये बात सुनकर रानो चिड़िया की तो हवाइयाँ उड़ गई थी। वो परेशान हो जाती है। रानो जी, आप नौकरी चले जाने की बात माँ को ना बताना। मैं बहुत जल्द कोई दूसरी नौकरी ढूंढ लूंगा। आप माँ को ना बताना। फिर रानो बहू घर में नौकरी चले जाने की बात किसी को नहीं बताती। कुछ दिन तो ऐसे ही बीत गए थे, मगर अब घर में पैसों की तंगी आ गई थी। अब हम क्या करें टुन्नू जी? घर में खाने के लिए पैसों की तंगी है। हम चारों का खर्चा कहाँ से चलेगा? और घर में एक जवान बेटी भी है, उसके लिए अच्छा घर परिवार ढूंढना है, शादी करनी है। सब कैसे होगा? क्या करूँ रानो जी, जिस कंपनी में काम करता था वो बंद हो गई और कोई नौकरी नहीं मिल रही। वो दोनों ऐसे बातें कर रहे थे कि तभी बाहर से मम्मा सास आती है और दोनों की सारी बातें सुन लेती। बेटा, मुझे नहीं पता था
तेरी नौकरी चली गई है, वरना मैं अभी शीतल का रिश्ता तय नहीं करती। माँ आप चिंता मत करो, मैं शीतल की शादी खूब अच्छे से करूँगा। आखिर मेरी एक बहन है, इतने पैसे तो है मेरे पास। बेटा लड़का पक्षी विदेश में कमाता है, उन्हें हमारी शीतल बहुत पसंद है, वो शादी इसी महीने करना चाहते हैं। तो ठीक है माँ, हम इसी महीने शीतल की शादी कर देंगे, आप चिंता ना करें। फिर शीतल की शादी पक्की हो जाती तो नुचड़ा पैसों के लिए अपना घर कालू सेठ को बेच देता और बड़ी धूमधाम से अपनी बहन की शादी करता। अब राणा बहू ने भी दो प्यारे प्यारे अंडे दिए थे। थोड़ा समय गुजर जाता है। टुन्नू जी अब तो कोई काम धंधा ढूंढना होगा, हमारे पास कुछ भी नहीं बचा और बहुत जल्द घर में बच्चे आने वाले हैं। इस घर का भी कुछ नहीं पता, कालू सेठ कब खाली करवा दे। नहीं रानो जी, मैंने 1 महीने का समय मांग लिया है, इससे पहले हमें घर खाली नहीं करना पड़ेगा। और उस 1 महीने में से 20 दिन तो बीत चुके हैं। आप कुछ करें वरना हम रोड पे आ जाएंगे। टुन्नूचड़ा बहुत पढ़ा लिखा पक्षी था, वो ठेला या मजदूरी का काम नहीं करना चाहता, तो इस वजह से 10 दिन भी खाली घर में बैठे गुजर जाते हैं। और एक दिन कालू सेठ अपना घर खाली करवा देता, वो सब रोड पर आ जाते हैं। टुन्नू जी हमारे साथ 2 छोटे छोटे बच्चे हैं, बूढ़ी माँ जी है, इन्हें हम रोड पे कैसे सुलाएंगे। रानो जी मैं अपनी पूरी कोशिश कर तो रहा हूँ, अब क्या भीख मांगू, दूसरे पक्षियों के सामने रोऊं गिड़गिड़ाऊं, ये सब मुझसे नहीं होगा। अपने पति की ये बात सुनकर रानो चिड़िया रोने लगी थी। आप कुछ भी ना करें, बस इन बच्चों के पास रहें। मैं तो लेकिन माँ हूँ, अपने बच्चों के लिए रोऊंगी भी, भीख भी मांगूंगी, गिड़गिड़ाऊंगी भी, मगर इनका पेट भरना होगा। मैं जाती हूँ। इतना बोल के रानू चिड़िया वहाँ से चली जाती है और एक बहुत अमीर पक्षी का दरवाजा बजाती है। दीदी जी मेरे छोटे छोटे बच्चे भूख से तड़प रहे हैं, कृपया मुझे घर के काम पर रख ले और थोड़ा सा खाना दे दे। अरे ठीक है, आप रोना बंद करो, तुम मेरे घर का झाड़ू पोछा लगा दो, मैं तुम्हें 50 रुपए दूंगी और खाना भी। फिर रानो चिड़िया जल्दी जल्दी घर का काम करती है और 50 रुपये का दूध खरीद कर अपने बच्चों के पास जाती, मगर वहाँ टुन्नू नहीं था। मम्मा सास तो फूट फूट कर रो रही थी। माँ जी क्या हुआ, आप रो क्यों रही हो और टुन्नू जी कहाँ गए। बहू बहू मैं रो नहीं तो क्या करूँ, टुन्नू ने अपनी खाई में कूदकर जान दे दी, वो हमेशा हमेशा के लिए चल बसा, मैं क्या करूँ। अब तो रानो चिड़िया भी फूट फूट कर रोती, उनके हालात बहुत बुरे हो गए थे, वो बेहद गरीबी भरा जीवन बिता रहे थे और अब तो सर्दियों का मौसम भी आ चुका था। दादी माँ हमें सर्दी लगी है, आप कुछ करें। हाँ दादी माँ मेरी तो चोंच भी जम गई, आप हमारे लिए कुछ करें। बच्चों यहाँ तो मेरी भी कुल्फी जम रही है, तुम्हारी माँ को आने दो, वही कुछ करेगी, कितनी सर्दी है। ऐसे वो तीनों रोड के सहारे कांप रहे थे। रानो चिड़िया भोजन लेकर आती है। माँ जी आज बर्फ बारिश हो रही है, अगर हम यहाँ पर सोए तो हमारी जान चली जाएगी, मुझे कुछ करना होगा। थोड़ी देर में सब जगह बर्फ की सफेद चादर बिछ जाती है। रानो कोई सुरक्षित स्थान ढूंढने के लिए चली जाती है, तभी उसकी नजर एक कबाड़े में पड़ी टंकी पर जाती है। मिल गया, सर्दी से बचने का स्थान मिल गया, अब तो हमारी जान इस टंकी में ही बचेगी। जल्दी से माँ जी और बच्चों को लाती हूँ। फिर रानो भागकर अपने बच्चों और सास को उस टंकी के पास लाती है और टंकी का घर बनाकर उसमें रहने लगती। समय धीरे धीरे बीतता गया। फिर एक दिन उनके टंकी घर के पास एक गाड़ी रुकती है और उसमें तो शीतल बैठी हुई थी। माँ जी वो देखो, शीतल दीदी है, हमारे घर आई है। हाँ बहू ये तो मेरी बेटी शीतल है। फिर वो दोनों भागकर शीतल के नजदीक जाती। माँ भाभी आपने कितनी मुश्किलें उठाई हैं, इतनी कड़कती सर्दी में इस टंकी को घर बना कर रही, आप मेरे पास क्यों नहीं आ गई। बेटी सब हमारी किस्मत में लिखा था, तभी तो घर से रोड पर रहने लगे। नहीं माँ अब आपको यहाँ नहीं रहना पड़ेगा। फिर शीतल सबको गाड़ी में बिठाकर अपने शानदार घर में ले जाती है। दोनों बच्चे तो बहुत खुश थे। भाभी ये लो चाबी, अब से ये घर तुम्हारा हुआ। शीतल दी आपका ये उपकार मैं कभी नहीं भुला पाऊंगी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो हमें रहने को घर दिया। फिर वो सब खुशी खुशी अपने घर में रहने लगे थे। आपका धन्यवाद।
बांझ है तू बांझ, मनहूस कहीं की, अपना घोंसला किसी वीराने में बना ले। तेरा मुंह देखकर मेरा कोई काम नहीं बनता, सारा दिन खराब जाता है। मनहूस से ना जाने कब पीछा छूटे। बस गौरी बहन, बहुत सुना चुकी, अब मैं यहाँ एक पल नहीं रुकने वाली, चली जाऊंगी। ये जंगल छोड़ के हमेशा हमेशा के लिए चली जाऊंगी। रानो चिड़िया की शादी को 5 साल हो चुके थे, मगर उसे कोई बच्चा नहीं हुआ था। वो गौरी तो माँ बनने वाली थी, इसलिए रानो चिड़िया को वहाँ से भगाना भी चाहती थी। गौरी बहन जब से माँ बनने वाली है, तब से मेरा जीना दुश्वार कर दिया है। टुन्नू जी, हम आज ही ये जंगल छोड़ देते हैं और किसी अनजान जंगल में चलते हैं, जहाँ पर हमें कोई नहीं जानता हो। रानो जी, ऐसे कब तक भागती रहोगी? हम कहीं नहीं जाएंगे। अगर गौरी को तुमसे दिक्कत है तो वो चले जाए। ऐसे रानो जंगल छोड़ने की जिद कई बार कर चुकी थी, मगर टुन्नू चिड़ा उसे लेकर कहीं नहीं जाता। ऐसे समय बीतता गया और गौरी कवि को एक अंडा होता है। कालू, जल्दी से खिड़की दरवाजे बंद कर दो, कहीं उस बांझ की नजर न पड़ जाए मेरे अंडे पे। कालू तो झट से दरवाजे खिड़कियाँ बंद कर लेता है और गौरी के लिए फल लेने जंगल जाता है, और तभी उसे रानो चिड़िया भी मिल जाती है। कालू भैया, आज भोजन लेने इतना लेट कैसे हो गए? रानो, आज हमारे घर में अंडा आया है, तो उसकी खुशी में समय कैसे बीत गया कुछ पता ही नहीं चला। अरे रे, मैं भी किस बांझ को बता रहा हूँ कि अंडे आने की खुशी क्या होती है। ऐसे चिड़िया का मजाक उड़ाते हुए कालू कौवा भी आगे बढ़ता है। रानो चिड़िया को तो बहुत दुख होता है। कालू, अंडे होने की खुशी क्या होती है? मुझसे बेहतर ये कोई नहीं समझ पाएगा। पता नहीं भगवान मेरे घर में ये खुशी कब देंगे। ऐसे दुखी मन से रानो भी अपने घर चली जाती है। कुछ दिन बीत जाते हैं और गौरी कवि के अंडे से बेटा कौवा बाहर आता है। हाय कालू, कितना सुंदर है हमारा बेटा, किसी की नजर न लग जाए, काला टीका तो लगा दे। गौरी, बेटा मेरी तरह पूरा काला है, टीके की क्या जरूरत, मैं तो इसे नरम नरम फल खिलाता हूँ। मम्मा, पहले पापा से कहो वो मुझे काला टीका लगा दें, तभी मैं फल खाऊंगा। कहीं मुझे नजर लग गई तो मैं बीमार पड़ जाऊंगा। कालू, अब लगा भी दे टीका, बेटा खुद से कह रहा है। कालू कौवा अपने बेटे को नजर का टीका लगाता है। वो तो बहुत खुश थे, तभी उन्हें चिड़िया की आवाज सुनाई देती है। गौरी को तो बहुत गुस्सा आता है। कालू, ख्याल रखे बेटे का, मैं अभी जाती हूँ और चिड़िया को भगा के आती हूँ। इसकी गंदी आवाज हमारा बच्चा रोज रोज नहीं सुनेगा। ऐसे गौरी कवि गुस्से में झाड़ू लेती है और रानो के घर चली जाती है। छोटी मनहूस चिड़िया अब जाती है, ये लगाओ झाड़ू की मार। तुझसे कहते कहते मेरा बच्चा भी आ गया, लेकिन तू इस घर से हिली तक नहीं। मैं टुन्नू से हर रोज कहती हूँ, मगर वो कहते हैं हम कहीं नहीं जाएंगे। अगर किसी को हमसे परेशानी है तो वो खुद ही चले जाएं। चिड़िया की ये बात सुनकर गौरी को तो बहुत गुस्सा आता है और वो उसे झाड़ू से पीटना शुरू करती है। बांझ तो तू है और मुझसे कहती है जंगल छोड़ने को। अगर आज के बाद ऐसी बात की तो जबान खींच लूंगी मैं तेरी। ऐसे कहकर गौरी कवि वहाँ से चली जाती है। दिन बीत जाता है। टुन्नू जी, आखिर आप चलते क्यों नहीं हो? मुझे नहीं रहना इस जंगल में, इस घर में मेरा अब बिल्कुल मन नहीं लगता। रानो, घर बदलने से क्या होगा, ताने तो आपको वहाँ भी सुनने पड़ेंगे, इसीलिए कहता हूँ खुद को मजबूत बनाओ और किसी की बातों पर ध्यान मत दो। टुन्नू हर बार रानो की बात को ऐसे ही टाल दिया करता। सहेली, पहाड़ों वाले जंगलों में अनार पक गए हैं, चले दोनों सहेलियाँ साथ साथ अनारों का बाग घूमे। गौरी का तो अनार का पका बाग देखने का बहुत मन था। सुंदरी, मैं चल तो दूं, मगर मेरा बेटा जाग गया तो। गौरी, अभी तेरे बेटे को उड़ना नहीं आता है, वो जाएगा कहाँ, घोंसले में ही बैठा मिलेगा। अब चल, हम जल्दी लौट कर आ जाएंगे। गौरी को अपनी सहेली की बात ठीक लगती है और वो वहाँ से चली जाती है। गौरी अनार का पका बाग देखकर बहुत खुश थी और अपने बेटे को भूल जाती है। उसे तो वहाँ कई घंटे बीत जाते हैं और जग्गू कौवा भी नींद से जाग गया था। मम्मा, मेरी मम्मा कहाँ चली गई? क्यों ना मैं इस खिड़की से बाहर देखूं। गौरी का बेटा आहिस्ता आहिस्ता खिड़की तक पहुँच जाता है और चारों दिशाओं में देखने लगता है। तभी उसका पैर वहाँ से फिसल जाता है और वो तो नीचे गिरने लगता है। तभी रानो चिड़िया वहाँ से गुजर रही थी।
वो तो झट से गोरी के बेटे को पकड़ लेती है। बेटा, कहीं आपको चोट तो नहीं लगी? आंटी, आंटी, अगर आप न होते तो मैं मर जाता। आपने मुझे बचा लिया। नहीं मेरे बेटे, अब आपको कुछ नहीं होगा। चुप हो जाएं, अच्छे बच्चे नहीं रोते। आप तो बहुत बहादुर हो। रानो ऐसे जग्गू को चुप कर रही थी, तभी गोरी कव्वी वहाँ पर आ जाती है। हाय राम, जिसका डर था वही हुआ। ये बांझ मेरे बच्चे को चुरा के ले जा रही है। आए पक्षियों आए, घरों से बाहर निकले और देखें इस बांझ को। गोरी का इतना शोर सुनकर बाकी पक्षी घरों से बाहर आते हैं। गोरी तो झट से अपना बेटा रानो से छीन लेती है। जग्गू, कुछ किया तो नहीं आपको? पक्षियों, अब आप ही इंसाफ करें। अगर ये इस जंगल में रही तो बारी बारी सबके बच्चे चुरा के ले जाएगी, किसी को पता तक नहीं चलेगा। मेरे बच्चे की तो किस्मत अच्छी थी जो मैंने देख लिया। गोरी, कैसी बातें करती हो? तुम्हारा बेटा खिड़की से गिर रहा था, मैंने तो बस उसे गिरने से बचाया। मैंने कोई बच्चा नहीं चुराया। पड़ोसियों, मेरे बेटे को तो चलना तक नहीं आता, तो खिड़की तक कैसे पहुँचेगा? इसे भगाओ यहाँ से, खतरा है हमारे बच्चों को। हाँ भतीजी, गोरी बिल्कुल ठीक कहती है। इस बांझ का क्या भरोसा, किसी दिन हमारा ही बच्चा ले जाए। कबूतर जी, आज ही इसे जंगल से बाहर करें। बड़ी मुश्किलों से मेरा बच्चा भी इस दुनिया में आने वाला है, कहीं इसकी नजर लग गई तो। ना बाबा ना, पहले ही भगा दे इसे। ठीक है, सबका यही फैसला है तो टुन्नू को बुलाकर इन्हें जंगल से बाहर करते हैं। फिर टुन्नू चिड़े को भी बुलाया जाता है और रानो को चोर साबित कर जंगल से बाहर कर दिया जाता है। वो पहाड़ों में अपना घोंसला बनाते हैं। टुन्नू जी, मैं चोर नहीं हूँ, बस गौरी के बच्चे को गिरने से बचाया। मुझे पता है मेरी रानो कभी ऐसी हरकत नहीं करेगी, जरूर उनको गलत फहमी हुई है। ऐसे दुखी मन से वो अपने घोंसले में बैठे हुए थे। इधर गोरी कव्वी तो बहुत खुश थी। कालू, आज उस मनहूस से पीछा छूट ही गया। कब से कोशिश कर रही थी मैं। मम्मा, आप उस पीले पंखों वाली आंटी की बातें कर रही हो ना? जग्गू, उसका नाम अपनी जुबान पे भी ना ले, वो बहुत बुरी है। आपको चुरा के ले जा रही थी। नहीं मम्मा, वो आंटी बहुत अच्छी है। जब आप मुझे छोड़ के चली गई थी तो मैं तुम्हें देखने के लिए खिड़की पर बैठा था, तभी मेरा पैर फिसल गया और मैं नीचे गिर रहा था। तभी पीले पंखों वाली आंटी ने मेरी जान बचाई। जग्गू, तो आपने ये सब पहले क्यों नहीं बोला था? मम्मा, मैं बहुत डर गया था और बस रोए जा रहा था। हाँ मेरे बच्चे, और मैंने तुम्हें मौका भी कहाँ दिया था? गोरी, ये तो तुमने बहुत गलत किया है। उस चिड़िया ने हमारे बेटे की जान बचाई और तुमने क्या किया? उसे चोर बना के जंगल से बाहर करवा दिया। कालू, वो ज्यादा दूर तो नहीं गए होंगे, आप अभी चले, हम चिड़िया को वापस लाते हैं। फिर कालू कौवा अपने बच्चे को साथ लेकर उड़ता है और वो पहाड़ों वाले जंगल में पहुंच जाते हैं। तभी गोरी को चिड़िया और टुन्नू दिख जाते हैं। वो उनके पास चले जाते हैं और दोनों से माफी मांगते हैं। रानो, मैं तुझे कितना सुनाती थी, मगर आज तुमने मेरे बेटे की जान बचाई। अगर तुम वहाँ नहीं होते तो मेरा जग्गू मर गया होता। मुझे माफ कर दे और वापस से अपने घर चले। गोरी की ऐसी बातें सुनकर रानो बहुत खुश होती है और खुशी खुशी अपने जंगल भी आ जाती है। अब गोरी रानो से बिल्कुल भी नफरत नहीं करती थी, बल्कि वो तो अपने बेटे को रानो चिड़िया के पास छोड़ के भी जाया करती और रानो गोरी के बेटे का खुद से भी ज्यादा ख्याल रखती।